Welcome to this Thursday's edition of Market Mantra, the program in which we give you a complete update on the economic, business and stock market news of the day. I'm Arjun Chaudhary and with me is my co-anchor in Hindi, Sonu Sood. धन्यवाद अर्जुन. नमस्कार श्रोताओं, मार्केट मंत्रों में आपका स्वागत है. रोज की तरह आज भी हम आर्थिक, व्यापारिक और शेयर बाजार के ताजा समाचार आप तक लाएंगे और उन पर चर्चा करेंगे. चर्चा के लिए हमारे साथ ऑनलाइन जुड़ गए हैं पीएचडी चेंबर ऑफ कॉमर्स के चीफ इकोनॉमिस्ट डॉ एसपी शर्मा. डॉ शर्मा नमस्कार, मार्केट मंत्रों में आपका बहुत बहुत स्वागत है. जी नमस्कार, शुक्रिया. और अब शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ जिन्हें आप तक ला रहे हैं अर्जुन चौधरी. इक्विटी बेंचमार्क्स प्लंज मोर देन 2.5% अमिड हैवी सेल ऑफ इन ग्लोबल मार्केट. सेंसेक्स क्लोजेस एट 31,123. निफ्टी सेटल्स एट 9,143. ट्रंकेटेड डेटा फॉर अप्रैल होलसेल प्राइस इंडेक्स WPI शोज 0.79% डिफ्लेशन इन प्राइमरी आर्टिकल्स. एंड गोल्ड प्राइसेस इन द इंटरनेशनल मार्केट क्लाइम अबव 1,721 US पर आउंस. वैश्विक बाजारों में भारी बिकवाली के बीच शेयर बाजार 2.5% से अधिक की गिरावट में रहे. सेंसेक्स 31,123 पर और निफ्टी 9,143 पर हुए बंद. अप्रैल के लिए थोक मुद्रास्फीति से जुड़े आंशिक आंकड़ों से पता लगा कि प्राथमिक वस्तुओं के मूल्य 0.79% की गिरावट में रहे. और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना $1,721 प्रति आउंस के ऊपर जा पहुंचा. सबसे पहले घरेलू बाजारों पर एक नजर. वैश्विक बाजारों में हुई बिकवाली के बीच सूचकांक में शामिल विशाल कंपनियों रिलायंस इंडस्ट्रीज, एचडीएफसी की दोनों कंपनियां, इन्फोसिस और आईसीआईसीआई बैंक में हुई भारी नुकसान के अनुरूप प्रमुख बाजार सूचकांक सेंसेक्स 886 अंक लुढ़ककर बंद हुआ. बम्बई शेयर बाजार का सेंसेक्स दिन में एक समय 955 अंकों से अधिक की भारी गिरावट दर्ज करने के बाद कारोबार की समाप्ति पर 2.77% की मंदी से कुल 886 अंक टूटकर 31,123 पर बंद हुआ. नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी 2.57% की मंदी से 241 अंक गिरकर 9,143 पर बंद हुआ. Equity benchmark Sensex today plunged 886 points, tracking heavy losses in index heavyweights Reliance Industries, HDFC Twins, Infosys and ICICI Bank amid a sell-off in global markets. After crashing over 955 points during the day, the 30-share index settled 886 points, or 2.77% lower at 31,123. Similarly, the broader NSE Nifty tanked 241 points or 2.57% to 9,143. Tech Mahindra was the top laggard in the Sensex pack, cracking over 5%, followed by Infosys, HDFC, IndusInd Bank, Reliance Industries and NTPC. On the other hand, Hero Motor Corp, Larsen & Toubro, Maruti, Ultratech Cement and Sun Pharma led the gainers chart. The Indian market opened on a negative note following overnight negative close in US markets as the Fed warned that the coronavirus crisis raises long-term growth concerns and could result in an extended period of low productivity growth and stagnant incomes. Experts said during the afternoon session, market further weakened as a wholesale price index WPI indicated deflation in primary articles of 0.79% in April as against an inflation of 3.72% in March. In India, the death toll due to COVID-19 rose to 2,549 and the number of cases climbed to 78,003, according to the Health Ministry. Globally, the number of cases linked to the disease has crossed 43 lakh and 47,000 and the death toll has topped 2 lakh and 97,000 totally. Just coming back to the Sensex score, it was 31,123. The market fell by 886 points and the mid-cap index fell by 0.39% and the small-cap index fell by 0.63%. Dr. Sharma, I hope you're with us online. Yes. Dr. Sharma, how do you view the market falling by 886 points today despite the fiscal and monetary package of 20 lakh crores announced by the finance minister, which is roughly 10% of GDP?
Yes, earlier markets were observing the domestic fundamentals and the domestic announcements by the government, like there are a lot of relief measures by the government, by the Ministry of Finance, and which are in the tune of rupees 20 lakh crore package for the economy, to boost the various segments of the economy, to generate demand in the economy, and to make efficient supply chains. However, there are concerns from the global side that the concern of coronavirus may sustain, and there is no vaccine till yet. So that is a worrying factor for the markets, because markets were anticipating that sooner than later there will be some respite from the coronavirus, and there will be some vaccine from some country. But now all the expectations and hopes are not that much intact, and people are worrying, and actually the markets are observing that day by day number of cases are increasing. So I think that is the global impact of the negative news which is impacting the market scenario right now. Otherwise, there are a lot of reforms at the domestic fronts. Government has announced a big package yesterday also and today also, which is for the supply side efficiency. It's efficiency of the businesses, particularly for the MSMEs, for the NBFCs. Yeah, and today, government has announced plethora of measures, relief measures for the downtrodden, for the various segments of the farmers, for the other self-employed people, then microfinancers. So I believe all these reforms are and relief measures are very, very good for the economy. But the major culprit is Corona. Corona is day by day increasing at the global level and at the domestic level also, which is impacting and demoralizing the markets to move forward. In fact, Dr. Sharma, जो आप कह रहे हैं कि अनसर्टनिटी बनी हुई है कोरोना वायरस की सिचुएशन को लेकर, उसका हम इम्पैक्ट सभी बाजारों में देख रहे हैं विश्व भर के, जिसका ही लगता है कि रिफ्लेक्शन भारतीय बाजार में भी दिखा. एक जो अभी मेरे को एंकर ने बताया कि मिड कैप सूचकांक में आज 0.4% के करीब की गिरावट ही आई और स्मॉल कैप सूचकांक में 0.6% के करीब की ही गिरावट आई, जबकि जो मेजर सूचकांक हैं हमारे सेंसेक्स और निफ्टी वो 2.5% से अधिक बढ़े. सो आपको लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ एक पॉजिटिविटी है बाजार में जो हमने कल के उसमें भी देखी थी, कल के परफॉर्मेंस में? कौन से जो फिस्कल स्टिमुलस आया है उसमें कौन कौन से ऐसे केंद्र बिंदु हैं, कौन से ऐसे प्रोविजन्स हैं जो आपको लगता है सबसे ज्यादा पॉजिटिवली सपोर्ट देंगे एमएसएमईज को, ताकि जो इकोनॉमिक रिवाइवल है, इकोनॉमिक एक्टिविटी जो फिर शुरू होने का है, वो सक्सेसफुल रहे? बिल्कुल. एक तो जो आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पुटअप किया है, इसमें क्या है, सबसे पहले तो जो एमएसएमईज के लिए सरकार का जो प्रावधान है, एक तो जो उनके रिसीवेबल्स हैं जो रुके पड़े थे, वो मेरे ख्याल से बहुत ही एक ह्यूज अमाउंट है, जो कि थाउजेंड्स ऑफ करोड़ में है, जो एमएसएमईज का पीएसयूज के पास या फिर दूसरे अदारों के पास रुका हुआ है, जो कि अभी तक उनको नहीं मिल रहा है, जो कई सालों से रुका हुआ है. तो उसके लिए सरकार ने अनाउंस कर दिया है कि विद इन 45 डेज उनको ये जो भी उनका रिसीवेबल है वो सब मिल जाएगा. तो इससे जो लिक्विडिटी की पोजीशन जो एमएसएमई फेस कर रही है, वो एक कहीं ना कहीं हद तक उनको हेल्प करेगा कि वो अपनी जो वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट है और जो लिक्विडिटी की पोजीशन है, वो कहीं ना कहीं उनको हेल्प करेगी उसको मीटअप करने के लिए. क्योंकि जो दूसरे प्रावधान है, खासकर जो सरकार ने लोन के क्षेत्र में, कि जैसे उनको लोन मुहैया करवाना, कोलेटरल फ्री लोन दिलवाना, और जो बैंकों को निर्देश देना कि उनको जो लोन मुहैया करवाना है वो शॉर्टर पीरियड में हो और उसके लिए ज्यादा उनको हैसल्स ना हो, और ऑलरेडी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रेट कट कर दिया है, तो ये कहीं ना कहीं फिर भी उनकी लाइबिलिटी इंक्रीज करते हैं. उनके लिए एक लोन लेना, मतलब इस समय पे जहाँ पे डिमांड बहुत ही ज्यादा इम्पैक्टेड है, तो कहीं ना कहीं अभी भी उसमें कुछ ना कुछ दिक्कत हो सकती है. लेकिन जो ये जो रुका हुआ पेमेंट उनको मिलेगा, ये वाकई एक उनके लिए मेजर ब्रेक थ्रू है, जिसके लिए उनकी लाइबिलिटी भी नहीं बढ़ेगी, उनका पैसा उनके पास वापिस आ जाएगा. और दूसरे नंबर पे जो लोन के प्रावधान की अगर हम बात करें, जैसे कि बहुत सारी ऐसी एमएसएमईज भी हैं जिनको अभी क्रेडिट की भी जरूरत है, जो एक्सपेंशन करना चाहती हैं, जिनको आगे जिनका जो बिजनेस है, जिनके जो बिजनेस है वो काफी डिमांड ड्रिवन है,
और उनके जो सेगमेंट्स हैं, जो उनके प्रोडक्ट हैं, उनमें डिमांड भी है, तो उनके लिए एक प्रावधान ये भी है कि वो अपना ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग लोन है उसको आगे एक्सपेंड कर सकते हैं, अपना जो दायरा है, जो उनके प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर्स हैं उनको एक्सपेंड कर सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी डेवलपमेंट है, तो उनको एक्सपेंशन का चांस मिलेगा। तो ये एमएसएमई के लिए एक अच्छा खास जो एक फायदेमंद रिलीफ मेजर है। और तीसरा जो सरकार ने अनाउंस किया है कि एमएसएमई का डेफिनेशन, जिसके लिए एमएसएमई काफी देर से स्ट्रगल कर रही थी कि उनका जो डेफिनेशन है, उनका जो प्लांट एंड मशीनरी के ऊपर जो इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया के ऊपर जो डेफिनेशन है वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि उस दायरे में रह के वो कभी भी एक्सपेंड नहीं कर पाते। अगर वो एक्सपेंड करते हैं तो उनके ये जो सरकार के स्पेशल प्रावधान होते हैं वो खत्म हो जाते हैं। तो ज्यादातर एमएसएमई ही रहना चाहते हैं, और जो जो माइक्रो यूनिट्स में ऑपरेट होते हैं वो माइक्रो ही रहना चाहते हैं, स्मॉल में रहना चाहते हैं, तो आगे बढ़ने के लिए ज्यादा प्रयास नहीं करते, क्योंकि उनके जो अलग अलग जो उनके लिए बेनिफिट्स होते हैं वो खत्म हो जाते हैं। तो अभी सरकार ने क्या किया है कि उसको उसका दायरा बढ़ा दिया है, तो रहेंगे फिर भी माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस, लेकिन उनको टर्नओवर के हिसाब से भी देखा जाएगा। तो टर्नओवर का क्राइटेरिया उन्होंने कर दिया है कि जो 100 करोड़ के नीचे का टर्नओवर रहेगा जहां तक, वो तब तक एमएसएमई ही कहलाएंगे। तो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है मेरे ख्याल से, इससे एमएसएमई को एक बड़ा उत्साह मिला है, जिस वजह से मार्केट जो है, मेरे को ये लगता था कि मार्केट बहुत ही उछाल देंगी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो ग्लोबल लेवल पे डेवलपमेंट हो रही है वो शायद फेवर में नहीं है। वो एक जो कोरोना का जो पैंडेमिक इम्पैक्ट है वो अभी भी बरकरार है, उससे कोई राहत अभी नहीं मिल रही है, जिस वजह से मार्केट काफी इम्पैक्टेड है। डॉक्टर शर्मा, कंज्यूमर स्पेंडिंग इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर इफ यू वांट टू रिवाइव द इकोनॉमी अलोंग विद एमएसएमईज व्हिच वुड बेनिफिट फ्रॉम दिस स्टिमुलस पैकेज प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट एंड द मच नीडेड लिक्विडिटी। अनदर टारगेट ऑफ दिस स्टिमुलस पैकेज आर एनबीएफसीज एंड पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज। सो व्हाट डज दिस मीन फॉर एनर्जी एंड मोर इम्पोर्टेंटली फॉर द बैंकिंग सेक्टर? Yes. Firstly, Mr. Chaudhary, there are a lot of developments in this segment. Firstly, there is a decision to introduce rupees 30,000 crore special liquidity scheme for NBFCs, housing finance corporations, and again 45,000 crore for partial credit guarantee scheme, that 2.0, which is called the 2.0 for NBFCs, that will provide liquidity support and create confidence in the market. I believe that is a very, very major development for the NBFC and HFC segment. And then there is some liquidity injection of rupees 90,000 crore for the DISCOMs that will significantly help the power sector in mitigating the impact of pandemic coronavirus on the overall economic system and the DISCOMs. Then there are developments like extending the registration and the completion date for the real estate projects under RERA by 6 months. That is also a great move in the segment of the real estate sector. Now builders will feel a relief in this extended period. And the registered projects which are expiring after the 25th March 2020 now will be de-stressed because of this development. So all these developments are very good for the various segments of the economy, like the real estate sector, NBFC, DISCOMs, and there are other reforms also, like extension and due dates for the assessment of income tax. That is also a good move that will provide some relief to all the taxpayers that there is extension of date. So all these developments are very, very positive and very, very motivating for the businesses and people. But the major threat, problem is from the this pandemic and day by day increasing the number of cases at the global level and at the domestic level. Dr. Sharma, जो ये पैकेज आया है 10% ऑफ जीडीपी का है, इनफैक्ट जितनी आशा कई इकोनॉमिस्ट कर रहे थे या एक्सपर्ट्स कर रहे थे उससे ज्यादा ही है, सो आपको लगता है कि इसकी जो स्ट्रैटेजी आउटलाइन की गई है कि इट इज नॉट जस्ट स्टिमुलस, फायर फाइटिंग नहीं है ये, फायर प्रूफ इकोनॉमी को बनाने का एक
प्रयास है, स्टिमुलस कम रिफॉर्म्स अप्रोच जो लिया गया है, जैसे आपने अभी बताया कि एमएसएमएस की डेफिनेशन चेंज की गई है, लेबर लॉस को अमेंड करने की भी का भी प्रयास किया जा रहा है, अभी तो राज्य स्तर पर कर रहे हैं लेकिन उस दिशा में भी कदम उठाए जा रहे हैं। सो आपको लगता है कि ये लॉन्ग टर्म इफेक्ट रहेगा और शायद ये पाथ ब्रेकिंग एक कह सकते हैं मोड़ हो सकता है हमारी इकोनॉमी में अगर इसको ठीक से इम्प्लीमेंट किया जाए तो? जी बिल्कुल, इसमें क्या है कि सरकार रिलीफ मेजर्स के साथ साथ जो काफी समय से जो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स थी जो रुकी हुई थी उनको भी आगे पुश कर रही है, जैसे कि एमएसएमई के डेफिनेशन में चेंज लेके आना, ये कोई आज की बात नहीं है, ये काफी सालों से इंडस्ट्री इसके लिए पुश करती रही है, बट अनफॉर्चुनेटली कभी भी इसके ऊपर कोई अच्छा डिसीजन नहीं बन पाया था। तो अभी इस कोरोना काल में इसके ऊपर सरकार ने देखा है कि एमएसएमई सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जो कि ग्रोथ को पुश कर सकता है, जो एक आने वाले टाइम में मेजर ग्रोथ ड्राइवर बन सकता है। एमएसएमई अभी भी इस साल में भी 32% के आसपास जो है जीडीपी में कंट्रीब्यूट करती हैं, जिसमें मेजर कंट्रीब्यूशन जो है वो ज्यादातर सर्विसेज सेक्टर एमएसएमई से आता है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर एमएसएमई खाली 8% ही कंट्रीब्यूट करती है, जबकि दूसरा जो प्रपोर्शन है 23-24% का जो है सर्विसेज सेक्टर से आता है। लेकिन एक ये मेजर ग्रोथ ड्राइवर है और इनके ऊपर काफी एम्प्लॉयमेंट की डिपेंडेंट रहती है और खासकर इनका जो कंट्रीब्यूशन है ओवरऑल जो एक्सपोर्ट्स में मैन्युफैक्चरिंग में तो काफी सराहनीय है और काफी सिग्निफिकेंट है। तो इस जंक्चर पे जब सरकार ने देखा कि एक ऐसा व्हीकल है जो कि ग्रोथ को आगे पुश कर सकता है, जिस तरीके से ग्रोथ के ऊपर काफी इम्पैक्ट दिखाया जा रहा है, बहुत सारी जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हैं डोमेस्टिक ऑर्गेनाइजेशन हैं उन्होंने इसका जो ग्रोथ रेट है वो डाउनग्रेड किया है, करीबन 2% से नीचे भी आ गया है, कईयों ने तो माइनस में ही प्रोजेक्ट किया है। तो इस चीज को वापस पुश देने के लिए कि हम एक कंफर्टेबल नहीं तो एक ऐसे लेवल पे ग्रो कर पाए जिससे कि इकोनॉमी को ज्यादा दिक्कत ना हो, जो एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो है वो बरकरार रहे, तो सरकार ने एमएसएमई को एक ग्रोथ व्हीकल बनाने के लिए एक दिशा निर्धारित की है। और दूसरे नंबर पे जो स्तंभ हैं, जैसे कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने उस दिन घोषणा दी कि 5 स्तंभ हैं जो भारत के लिए इस समय बहुत ही जो भारत को मजबूती दे सकते हैं, जिसमें उन्होंने शुरू किया कि एक डेमोग्राफी है, एक हमारे पास डिमांड है और एक हमारे पास टेक्नोलॉजी है। तो ये जो सारे स्तंभ हैं इनको मिला के जब भारत आगे बढ़ेगा, जिसमें भारत को एक पुश मिलेगा, एक नई दिशा मिलेगी, तो उसमें एमएसएमई सेक्टर को कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा प्रोत्साहित करना, मतलब उसको बूस्टअप करना, उसको मोटिवेट करना बहुत ही इस समय पे जरूरी बन जाता है, जिसके लिए सरकार ने ये सभी रिफॉर्म्स की हैं। और आज खास करके जैसे ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर ने जो रिफॉर्म्स की हैं वो ज्यादातर उस एरिया में है जो कि डिमांड बूस्टिंग है, जो कल की रिफॉर्म्स थी वो ज्यादातर सप्लाई स्ट्रक्चर्स को मजबूत करने के लिए थी, सप्लाई एफिशिएंसीज के लिए थी, जो आज की रिफॉर्म्स हैं वो ज्यादातर डिमांड ड्रिवन है, वो लोगों में एक जो डिस्ट्रेस है, खासकर जो इस वर्ग के लोग हैं जो जो ज्यादातर माइग्रेंट लेबरर्स हैं या फिर जिनके पास स्वरोजगार रोजगार के लिए जो उसके ऊपर निर्भर रहते हैं लेकिन वो रोजगार उनको अभी नहीं मिल रहा है, किसी कारणवश वो उतना पैसा पहले नहीं रख पाए और कोरोना के संकट से उनका जो भी पूंजी था वो कहीं अस्त व्यस्त हो गया है, तो उनके लिए सरकार ने बड़े अच्छे प्रावधान किए हैं कि वो इतना पैसा ले सकते हैं, वो 10,000 रुपए तक का कर्जा ले सकते हैं, उसके बाद वो अपना आजीविका चला सकते हैं, अगर उसकी वो डिजिटल पेमेंट्स करेंगे तो उनको और भी ज्यादा मोटिवेट किया जाएगा, उनको और ज्यादा पैसा दिया जा सकता है। इसी प्रकार से किसानों के लिए जो किसान हैं, जो मार्जिनल फार्मर्स हैं, उनके जो क्रेडिट स्कीम है, उनके जो किसान क्रेडिट कार्ड है, उसके लिए सरकार अपना जो पैसा है वो एक्सटेंड कर रही है कि किसानों को ज्यादा से ज्यादा लाभ मिले, कि किसानों के पास जो इस संकट के दौरान जो उनके वो कहीं से अपना जो पूंजी है कहीं से मुहैया नहीं कर पाए हैं तो क्रेडिट कार्ड के जरिए उनको वो पूंजी मिल जाए, वो अपना जो फसल के उत्पादन में, क्योंकि इस समय पे एग्रीकल्चर सेक्टर एक लो हैंगिंग फ्रूट हो सकता है, क्योंकि हमारे पास एक ऐसी स्ट्रेंथ है कि जिसको हम 5-6% तक लेके जा सकते हैं, अगर उसमें 5-6% तक का ग्रोथ आ जाता है तो उसका खाली जीडीपी को ही फायदा नहीं होता कि हमारा जीडीपी 0.5% से या 0.6% से या 1% point से इंक्रीज हो जाएगा, बल्कि उसका जो बूस्ट आता है वो दूसरे सेक्टर्स को आता है, खासकर जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, जब एग्रीकल्चर सेक्टर ग्रो करता है, अगर 5-6% का जो एग्रीकल्चर सेक्टर में ग्रोथ आ जाए
तो वो स्वाभाविक है कि 5-6% का ग्रोथ वो मैन्युफैक्चरिंग और इंडस्ट्री में भी लेके आएगा, क्योंकि जब एग्रीकल्चरिस्ट है, जब जो डॉक्टर शर्मा सॉरी टू इंटरप्ट यू, वी हैव अदर हेडलाइन स्टोरीज ऑल्सो फॉर विच यू रिक्वायर एक्सपर्टीज। जी जी इनफैक्ट आप अभी मैक्रो इकोनॉमिक आंकड़ों की बात कर रहे थे डॉक्टर शर्मा, तो एक महत्वपूर्ण खबर है उस पर आपकी राय चाहेंगे। सरकार ने आज अप्रैल के लिए थोक मूल्यों पर आधारित मुद्रास्फीति के लिए आंशिक आंकड़े जारी किए। उनका कहना था कि कोविड 19 फैलने के कारण बाजार में कारोबार सीमित रहा। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अप्रैल के दौरान प्राथमिक वस्तुओं में थोक मूल्यों पर आधारित मुद्रास्फीति नकारात्मक 0.79% नीचे रही। मार्च में मुद्रास्फीति 3.72% दर्ज हुई थी। ईंधन और बिजली क्षेत्र में मार्च में मूल्यों में 1.76% की गिरावट आई थी। इसके मुकाबले अप्रैल में मूल्यों में गिरावट की दर 10.12% हो गई। खाद्य वस्तुओं की थोक मूल्यों पर आधारित सूचकांक मार्च के 5.49% से कम होकर अप्रैल में 3.6% हो गया। एक आधिकारिक वक्तव्य के अनुसार सभी वस्तुओं के लिए थोक मूल्य सूचकांक अप्रैल 2020 के लिए नहीं निकाला जा सका, क्योंकि विनिर्मित वस्तुओं के सूचकांक से जुड़े आंकड़े उपलब्ध नहीं थे। प्राथमिक वस्तुओं के मूल्य सूचकांक कृषि वस्तुओं के मंडी मूल्यों, खान के बाहर खनिज के मूल्यों और कच्चे तेल और प्राकृतिक गैस के मूल्यों पर आधारित हैं। विनिर्मित उत्पादों की मुद्रास्फीति के संदर्भ में मंत्रालय ने कहा कि पूर्णबंदी को देखते हुए 19 मार्च के बाद मूल्यों की जानकारी एकत्र करने वालों द्वारा व्यक्तिगत रूप से जाकर विनिर्मित उत्पादों के मूल्यों की जानकारी लेने का काम बंद कर दिया गया था। डॉक्टर शर्मा, हमारे देश में मुद्रास्फीति को लेकर हमेशा हम लोग चिंतित रहते हैं कि मुद्रास्फीति ज्यादा है, मुद्रास्फीति को कैसे कम किया जाए, लेकिन अब सिचुएशन पलटती नजर आ रही है, डिफ्लेशन का डर पैदा हो गया है। क्या लगता है आपको, ये अप्रैल के आंकड़े क्या एक सूचक है कि आगे चलकर डिफ्लेशनरी प्रेशर बन सकता है, या ये एक वन टाइम आंकड़े हैं? हालांकि है भी ये आंशिक, वी डोंट हैव द मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के आंकड़े हमारे पास नहीं है। देखिए, इसमें एक जो मेजर जो इसमें चीज विचारनी है ये है कि ये अभी पूरे आंकड़े नहीं है, क्योंकि काफी आंकड़े जो थे वो उसकी वजह से, लॉकडाउन की वजह से नहीं मिल पाए हैं, जिस वजह से जो एक्चुअल इन्फ्लेशन का फिगर होना चाहिए वो हमारे पास नहीं है। खाली कुछ सेगमेंट्स के ऊपर जो जहां जहां से स्टैटिस्टिक्स मिला है तो उसी के आधार पे ये अंदाजन किया गया है कि इस प्रकार का जो बिहेवियर है इन्फ्लेशन में देखा जा रहा है, जो कि काफी नेगेटिव में है। लेकिन आने वाले टाइम में मैं ये समझता हूं कि जिस तरीके से सरकार के जो रिलीफ मेजर्स हैं, जिस तरीके से लिक्विडिटी इंक्रीज हुई है, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिफॉर्म्स की हैं, जो ब्याज की दर कम हुई है, और जो लगभग जो इनडायरेक्ट स्टिमुलस आया है। डॉक्टर शर्मा, सॉरी टू इंटरप्ट यू अगेन, वी हैव सम पैकेज ब्रीफिंग बाय द ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर टू अनाउंस एज वेल, डू स्टे विद अस ऑनलाइन। Finance Minister Nirmala Sitharaman today gave details about the second tranche of relief measures under the Atmanirbhar Bharat Abhiyan. Addressing a press briefing in New Delhi today, Ms. Sitharaman said the second set of announcements would cater to the issues pertaining to migrant workers, street vendors, small traders, small farmers and self-employed people in the country. The stimulus was first announced by Prime Minister Narendra Modi on Tuesday during his address to the nation. He had called on Indians to be vocal for local. Referring to the swift government response to address COVID situation, Ms. Sitharaman informed about the 3 crore marginal farmers who availed agricultural loans worth over 4 lakh crore rupees. Finance Minister announced an extended relief till 31st of May in the form of interest moratorium to the farmers on these loans. The government announced 5 kilograms a person of wheat or rice and 1 kilogram chana per family to migrants who do not have any public distribution card. And now moving on to the currency market. The rupee today slipped 10 paise to close at 75 rupees and 56 paise against the US dollar, tracking weak domestic equities. Foreign exchange traders said investors are concerned over foreign fund outflows and the impact of coronavirus cases on the economy. और अब अंतर्राष्ट्रीय बाजारों का रुख करते हैं। एशियाई शेयर बाजारों में आज गिरावट का रुख रहा और सोना एक सप्ताह के उच्चतम स्तर पर जा पहुंचा। कोरोना वायरस संक्रमण के दूसरे चरण पर चिंताओं और अमरीकी फेडरल रिजर्व द्वारा आर्थिक गतिविधि फिर शुरू होने के प्रति निरुत्साहित आकलन से स्थिति में सुधार जल्दी होने की आशाओं को धक्का लगा। जापान का निकेई सूचकांक 1.7% की गिरावट में रहा। सिंगापुर का स्ट्रेट्स टाइम्स सूचकांक 1.9% लुढ़क गया और हांगकांग का हैंगसेंग 1.5% के नुकसान में रहा। दक्षिण कोरिया के कॉस्पी में 0.8% और चीन के शंघाई कॉम्पोजिट सूचकांक में 0.9% की गिरावट दर्ज हुई।
यूरोपीय क्षेत्र की बात करें तो दिन के कारोबार में ताजा समाचार मिलने तक यहां भी भारी गिरावट का रुख था। लंदन का फुटसी 2.2% के भारी नुकसान पर था। जर्मनी का डैक्स 1.6% की गिरावट पर था, जबकि फ्रांस के कैक में 1.7% की गिरावट चल रही थी। मूविंग ऑन टू द यूएस मार्केट, वॉल स्ट्रीट थ्री मेजर इंडस्ट्रीज क्लोज लोअर फॉर द सेकंड डे इन अ रो यस्टरडे। यूएस स्टॉक्स फेल आफ्टर फेडरल रिजर्व चेयरमैन जेरोम पावेल वॉर्न्ड यस्टरडे ऑफ एक्सटेंडेड इकोनॉमिक वीकनेस ड्यू टू द कोरोना virus pandemic and call for Congress to agree on additional fiscal support. Dow Jones Industrial Average tumbled 2.2%, S&P 500 plunged 1.8%, and the Nasdaq Composite Index declined 1.6%. Dr. Sharma, I hope you're still with us online. Yes, Mr. Chaudhry. Dr. Sharma, we are seeing that both the Asian, European and the US markets have fallen. How do you see the US currency against the Indian rupee? Rupee slipped by 10 paise only, but what are the future prospects? I think in future also markets will remain extremely volatile because this will be the second phase of the market which will face the extreme volatility. Because earlier markets faced extreme volatility in the month of March, but the month of April was a little bit stable for the markets. Markets were in the range bound zone. But now again there are negative news that coronavirus cases are increasing, and there is lot of impact on the global trade also, global growth also, and growth is decelerating like anything. So at this juncture, markets are not seeing any positive or any bright hope in the near term. So that's why markets will remain extremely volatile in the second half of May. और अब तेल की ओर and that will be the impact on currency scenario also. And I believe because there's a lot of push and lot of liquidity in the system, pushed by the advanced economies, the gold prices will remain in the higher zone. Yes, we have the gold story as well. This is only after we read the oil market story. Oil prices today rose after a drop in U.S. crude stocks and an international energy agency, IEA, forecast for lower global stockpiles in the second half. However, bleak demand picture curbed gains in intraday trade. Brent crude prices were trading at $30.30 per barrel, while WTI crude prices were at $26.40 per barrel. उधर अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना तेजी के साथ $1,721.60 प्रति आउंस पर था। चांदी भी तेजी के साथ $15.74 प्रति आउंस पर थी। देशव्यापी लॉकडाउन के कारण घरेलू स्पॉट बाजार आज भी बंद रहे। मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज के फ्यूचर्स बाजार में जून के लिए सोने का कॉन्ट्रैक्ट मूल्य ₹249 बढ़कर ₹46,230 प्रति 10 ग्राम पर पहुंच गया था। डॉक्टर शर्मा, सेफ हेवन के रूप में सोने को जाना जाता है और इससे ज्यादा एक अनसर्टन सिचुएशन नहीं हो सकती जो अभी हम फेस कर रहे हैं। सो सोने के आपको प्रोस्पेक्ट्स क्या लगते हैं, कहां तक पहुंच सकता है सोना अगर आप 2020 के अंत तक का एक वो लें होराइजन तो ब्रीफली? जी जरूर, क्योंकि सोना सेफ हेवन्स के लिए काफी मशहूर माना जाता है। तो एक तो डिमांड ड्रिवन है, क्योंकि इस समय लोग एक ऐसा एसेट चाहते हैं जो कि किसी भी मतलब चीज से, किसी भी आपदा से राहत हो, वो सोना ही है। और दूसरा जो लिक्विडिटी है, ग्लोबल लिक्विडिटी है, वो सोने के प्राइसेस के लिए काफी फेवरेबल है। तो मैं समझता हूँ कि 2020 में अंत तक सोने के भाव जो है वो और भी से आगे ज्यादा बढ़ सकते हैं। सो डॉक्टर शर्मा, जो सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड का करंट ट्रांच है, ब्रीफली बताएं, क्या आपको लगता है वो एक अच्छा इन्वेस्टमेंट रहेगा? जी बिल्कुल, क्योंकि गोल्ड में इन्वेस्टमेंट के बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जी। और जो खासकर जो गोल्ड बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट है, जो एक काफी हद तक जो है। आई एम अफ्रेड डॉक्टर शर्मा, समय समाप्त हो रहा है, तो हमें चर्चा को भी यहीं समाप्त करना होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका शामिल होने के लिए। थैंक यू। And before we close, a reminder of the headlines. Equity benchmarks plunge more than 2.5% amid heavy sell-off in global markets. Sensex closes at 31,123. Nifty settles at 9,143. Truncated data for April wholesale price index shows 0.79% deflation in primary articles. And gold prices in the international market climbs above $1,721 per ounce. And that's it in this edition of Market Mantra. For now, goodbye. Market Mantra.